आज हम बात करेंगे सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार में काम आने वाला घरेलू नुस्खे के बारे में। ये मैं आज काढ़ा बनाना सिखाऊंगी। ये बहुत ही असरदार है। कफ को छाती से निकालने के लिए और खांसी में भी ये इसको पीने से तुरंत आराम मिल जाएगा। हमारे फैमिली में जो सर्दी खांसी के टाइम में विंटर सीजन में हम दवाई नहीं लेते हैं, कफ सिरप ऐसे कड़वा होते हैं और टेस्ट में भी अच्छा नहीं होता, तो हम कफ सिरप के जगह ये जो मैं काढ़ा बनाना सिखाऊंगी इससे पीकर सर्दी खांसी जुकाम से हम बचते हैं। ये इसके लिए कोई भी परहेज नहीं करना पड़ेगा और इसको कोई भी बच्चे से लेकर जवान और बूढ़े तक पी सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए जिस उपकरण चाहिए सामग्री ये घर पे आसानी से अवेलेबल रहता है और ये चटपट बनकर तैयार हो जाता है। पहले इसका उपकरण हम देख लेंगे। मैंने ये गुड़ लिया है, ये तुलसी के पत्ते 1 इंच के करीब अदरक लिया है, काली मिर्च लिया है 7-8, 2 छोटी इलायची, 1 चम्मच अजवाइन, 3 लौंग, थोड़ी सी टर्मरिक यानी हल्दी और 1 तेजपत्ता लिया। ये सारे सामग्री हमारे सर्दी खांसी बुखार में जुकाम में भी बहुत अच्छा है। तो मैंने इसके लिए पहले गैस ऑन करके एक पैन रख के एक बड़ा ग्लास में पानी डाल दिया। जैसे ही पानी थोड़ा सा गर्म होएगा इसमें मैं एक एक करके सारे उपकरण ऐड करते जाऊंगी। ये लौंग खांसी के लिए बहुत ही अच्छा है। लौंग को ऐसे ही खांसी के टाइम अगर मुंह में रख के थोड़ा सा चबाएंगे, सिर्फ चबा के निगलना नहीं है, थोड़ा सा चबाएंगे तो ही तुरंत खांसी में आराम पड़ जाता है। ये 3 लौंग मैंने ऐसे तोड़ के डाल दिया, आप कूट के भी डाल सकते। मैंने ऐसे तोड़ के तो हल्का सा प्रेस करके डाल दिया। तेजपत्ता भी जुकाम में या तो कुछ बदन दर्द रहता है तो भी ये बहुत ही कारगर है उस टाइम पे। तेजपत्ता एकदम गर्म पानी में डाल के ऐसे ही पियेंगे तो भी बहुत असरदार है। ये इलायची भी कफ में और जुकाम में बहुत कारगर चीज़ है, तो मैं 2 इलायची ऐसे तोड़ के डाल दिया और ये पानी उबालते टाइम में सारे चीज़ें पानी में मिक्स हो जाएगा। ये मैंने इलायची डाल दिया और इसके बाद जो मैंने तुलसी के 3-4 पत्ती लिया है ये भी डालूंगी। तुलसी भी बहुत हेल्पफुल है कफ के लिए। जो कफ जमा हुआ रहता है, सर्दी रहता है, उसको बाहर निकालने के लिए तुलसी बहुत हेल्पफुल है। और जो अजवाइन मैं यूज़ करूँगी, अजवाइन भी बहुत अच्छा है। ये मैंने अभी 1 इंच जो अदरक लिया था इसको ऐसे ग्रेट करके अच्छे से इसको पानी में डाला और मिला दिया एक बार। अदरक तो हम सभी जानते हैं अदरक कितने अच्छे हैं, बहुत ही ये कफ के टाइम पे या तो छाती में भी कफ जमा होने नहीं देता है। अदरक का रस पीने से ऐसे आराम मिलता है। तुलसी का पाउडर तो इसमें औषधि गुण बहुत ज़्यादा है, ये भी मैंने मिला लिया। और मैं जो अजवाइन डालने वाली हूँ ये अगर आपका छाती में कफ जम जाए या तो नाक बंद हो जाए, बंद नाक को खुलने के लिए और छाती से जमा हुआ कफ बाहर निकलने के लिए बहुत ही अच्छा है। इसको अभी ये देखिए उबाल आ गया। काली मिर्च भी मैं कूट के डाल दिया इसमें। काली मिर्च से काढ़ा पीने से या काली मिर्च ऐसे ही शहद के साथ खाने में भी बहुत आराम मिलता है खांसी के टाइम। काली मिर्च मैंने डाल दिया। अदरक और काली मिर्च अगर आपको बुखार रहता है तो भी बहुत आराम मिलता है। 2-3 बार इसको दिन में पीने से बुखार से भी राहत मिल जाता है। मैंने थोड़ी सी हल्दी डाल दी और ये लास्ट में अजवाइन डालकर और एक बार काढ़ा को मिला लेंगे। और मैंने 1 गिलास के करीब पानी लिया बड़ा गिलास में, तो इसको जब तक बॉयल हो के पानी आधा ना हो जाए तब तक एकदम अच्छे से इसको चलाते रहना है और इसको ऐसे ही बॉयल होते देना है। मैंने गुड़ डाल दिया, गुड़ का भी स्वाद अच्छा है। ये काढ़े के नाम पीने से अक्सर लोग भाग जाते हैं क्योंकि टेस्ट बहुत ख़राब रहता है, स्मेल आता है, पर ये काढ़े में ऐसा कुछ नहीं होगा। सब सारी की चीज़ें खुशबूदार है, जितने सारी चीज़ें मैंने डाला है। और लास्ट में जो मैंने गुड़ ऐड किया इसके भी मीठा टेस्ट आएगा। अभी इसको जब पानी देखिए मेरा आधा हो गया बॉयल होके, अच्छे से सारे चीज़ का जो गुण है सब ये पानी में आ गए। पानी अभी मैंने छान लिया। इसको ऐसे ही गरम गरम पीना है, इससे कुछ परहेज नहीं। तो सिर्फ ठंडी चीज़ खाने से परहेज करना चाहिए। आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स ये सब नहीं पीना चाहिए, खाना नहीं चाहिए इसके साथ। और इसको सुबह और शाम एम्प्टी स्टमक में लेंगे तो अच्छा है। रात को ज़रूर इसको पीना है। रात में ये पीने के बाद रजाई ओढ़ के या तो ढक्कन ओढ़ के सो जाना है और इसके बाद कोई भी ठंडी चीज़ें नहीं पीना है। दोस्तों, अगर ये नुस्खा असरदार लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक
वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।